ये जो डिस्प्यूट हमारा चल रहा है ना, सर्दी है कि नहीं है वाला, ये सरदार सरफराज साहब भी सेटल कर सकते हैं। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट हैं। हुमा को आज बहुत ठंड लग रही है कराची में। आज मुझे बहुत ठंड नहीं लग रही, लेकिन आज ठंड है। बट ऑफ कोर्स मैंने जब अपना ऐप देखी है तो उसमें बिल्कुल मैं आपको बता भी नहीं सकती कराची के हवाले से 18 कह रहे हैं। 18 इज एक्चुअली और राइट, ठंड तो बिल्कुल नहीं होती, लेकिन सॉर्ट ऑफ फील भी हो रही है। सरदार साहब शुक्रिया। क्या हाल है आपका, कैसे है सरदार साहब? कोई मौसम कुछ बदल रहा है या बदलने वाला है? कराची से शुरू करते हैं कि ये एक सर्दी की, एटलीस्ट आई फील कि एक सर्दी की एक लहर आई हुई है या आनी है? जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आई हुई है, सर्दी तो प्रिवेल कर रही है। मेरे ख्याल में कोई पिछले 6-7 दिन से टेम्परेचर आपने नोट किया होगा कि 9-10 इसी रेंज में चल रहा है। आज भी 10.5 आया है मिनिमम। तो वो 2-3 दिन ऐसे थे कि जब दोबारा 12 से 13 से ऊपर चला गया हुआ था। वो ड्यू टू वेस्टर्ली वेव जो अप्रोच की थी, हल्की फुल्की बारिश बलूचिस्तान में चंद एक जगहों पर हुई, और इसी तरह से थरपारकर साइड पे भी कोई हल्की बूंदाबांदी हुई थी। तो उस असल में जब भी वेस्टर्ली वेव का अप्रोच होता है ना, तो फिर थोड़ी सी जो कोल्ड वेव है वो पीछे हट जाती है, रीशीट होती है, तो 1-2 दिन का आर्जी से फेज होता है। लेकिन सर्दी प्रिवेल कर रही है अभी भी कराची में। आज तो दिन भी निस्बतन ठंडा होगा क्योंकि थोड़ी सी तेज़ हवाएं चलेंगी दोपहर के बाद। तो मैक्सिमम टेम्परेचर वही 24 या 25 तक ही जाएगा दिन का भी। तो ये अगले 3-4 दिन तक कह लें, यानी 17 तक कम से कम ये फेज रहेगा सर्दी का। और उसके बाद फिर थोड़ा सा इंप्रूव होगा, टेम्परेचर 12-13 इस रेंज में जा सकता है, क्योंकि एक और वेस्टर्ली वेव अप्रोच करेगी बलूचिस्तान की तरफ। तो मगर ओवरऑल जनवरी का महीना आखिर तक ठंडा ही रहेगा? जी बिल्कुल ठंडा ही रहेगा, सिवाय उन दिनों के कि जब 20 के बाद एक बलूचिस्तान में वेव आएगी, अच्छी बारिश बलूचिस्तान में इम्कान है कि बलूचिस्तान के बेशतर एरियाज में, और फिर ऊपर केपी की तरफ और कश्मीर वश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान वगैरह की तरफ ज़ाहिर है ये जब स्प्रेड करेगी ये वेव, तो वहाँ पर अच्छी बारिश और अच्छी बर्फबारी भी मुतवक्के हो सकती है इससे। तो वो जो फेज़ होगा उसमें ज़ाहिर है कि जब स्पेल चल रहा हो तो उस दौरान में सर्दी कम हो जाती है, क्योंकि कोल्ड वेव पीछे हट जाती है। अब जब वो वेव निकल जाएगी कोई 23-24 जनवरी तक आप कह सकते हैं, 24 जनवरी को जब पूरे मुल्क पे से स्वीप करती हुई आगे निकलेगी शुमाली लहजात से, तो फिर कोल्ड एयर आएगी। तो जनवरी का आखिरी हफ्ता भी फिर दोबारा से ठंडा होगा उस दरमियान के। अच्छा, अभी आपने एक बारिश का जिक्र किया है, लेकिन आप बलूचिस्तान में बारिश का जिक्र कर रहे थे, कहीं कराची में भी कोई बारिश का इम्कान है? हम एक्सपेक्ट करें कि थोड़ी बहुत बारिश हो जाएगी? कराची में एज ऑफ टुडेज कंडीशंस तो नहीं लग रहा कुछ, लेकिन देखिए जब वेव दाखिल होती है ना तो अपनी डायनेमिक्स होती है उसकी। अगर वो एक तरह से मेन उसका पैसेज तो बलूचिस्तान के ऊपर से ही होता है, लेकिन अगर उसकी एक्सटेंशन नीचे साउथ तक हो जाए, यानी कोस्टल जो बलूचिस्तान है, मकरान की पट्टी, उस पर अगर आ जाए और कराची की तरफ, फिर वो देखना पड़ेगा। वो 20 के बाद कोई चांस बन सकता है, लेकिन फिलहाल तो ऊपर ही दिखा। अच्छा सरदार साहब, इट्स अ ब्राइट सनी डे इन लाहौर सुबह। बड़ा अनयूजुअल है जनवरी में इस तरह से लाहौर में सूरज का यूं निकलना। और दो वीकेंड पे हमने काफी फॉग भी देखी, धुंध भी देखी। सो वो धुंध एंड देन सूरज एंड धुंध एंड सूरज। सो क्या चल रहा है वहाँ पे, मैदानी इलाकों की क्या सूरत हाल है? देखिए बिल्कुल इसमें अब ये ऐसा वेदर है ना कि वो जैसे असल में फॉग और स्मॉग को कंफ्यूज कर जाते हैं बाज़ औक़ात लोग। तो स्मॉग जो था वो उसमें ये होता था कि सूरज बिल्कुल नहीं निकलता था, लेकिन अभी कंडीशंस बेहतर हैं। फॉग तो होती है, रात से शुरू हो जाती है, आप कह लें कि 10 बजे के मिडनाइट से और अर्ली सुबह तक, यानी 9-10 बजे तक फॉग रहती है, लेकिन उसके बाद मौसम ठीक होता है। उसके बाद तो सनी मॉर्निंग और सनी डे होता है ज़्यादातर जगहों में, और जनवरी के महीने की ये एक तरह से यही पैटर्न होता है। सही है। सो और वहाँ पे लाहौर मैदानी इलाकों में, रावलपिंडी वगैरह में भी ये जो आप बारिश का कह रहे थे सिलसिला शुरू होगा, मैदानी इलाकों को भी टच करेगा या नहीं? सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान ही इसके ज़ेरे असर आएंगे? जी लेटर ऑन कर सकता है। वैसे तो 20 तारीख से हो सकता है, कहीं 18 से, कहीं 19 से इस तरह से दाखिल हो, लेकिन जब ये बलूचिस्तान से होती हुई ऊपर वेव उस अपर एरिया में दाखिल होती है तो फिर देखना पड़ेगा कि उसकी एक्सटेंशन। लेकिन इस्लामाबाद, रावलपिंडी और नीचे जेलम, सियालकोट वगैरह तक तो उसके असरात होंगे, वहाँ पर बारिश का इम्कान होगा। अब ये देखना पड़ेगा कि लाहौर तक उसकी एक्सटेंशन होती है कि नहीं इस वेव की। अगर ये नहीं तो फिर एक और जनवरी के आखिर में दाखिल होगी, तो उसमें है इम्कान कि लाहौर और गिरदोनवा के एरिया में भी वो बारिश दे सकती है। ऑलराइट, सो वहाँ पे इम्कान है कि लाहौर और गिरदोनवा के एरियाज में भी बारिश दे सकती है। बर्फ़ का पूछना है आपने, मरी वगैरह में बर्फ़ कब होगी अगला स्पेल, या हो रही है ऑलरेडी?
नहीं हो तो नहीं रही, बिल्कुल ड्राई वेदर है इस वक्त। वो जो पिछली एक वेव आई थी तो उसके नतीजे में आपको याद होगा कि सवात वगैरह में बहुत अच्छी बर्फबारी हुई थी, चित्राल में, सवात में, और इसी तरह से बाबूसर टॉप वगैरह की तरफ मरी और गलियात में बहुत हल्की सी बर्फबारी हुई थी। उसके नतीजे में वो 1 या 2 दिन का स्पेल था, निकल गया था। अब ये जो स्पेल आएगा तो इसके बायस इम्कान, गालिब इम्कान है कि होगी बर्फबारी मरी साइड पे भी 22-23 तारीख को इम्कान दिखेगा। चलिए 22-23 को बरी पे भी बर्फबारी का इम्कान है, पहाड़ों पर भी इसके ऊपर भी बर्फ पड़ेगी, कश्मीर, गलियात, दीगर जगहों पे भी बारिश होगी। शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया सरदार साहब फॉर बीइंग विद अस। अभी तो मिडल ऑफ जैन, तो आपको पता है कि जहाँ बर्फ पड़ती है वहाँ तो मार्च तक बात जाती है, पूरा फेब भी जो होता है वो भी बर्फ वाला ही होता है।